रहे हैं। अच्छा सर, मैं अब यहाँ पर आपसे कुछ कॉमन जो मसले मसाइल हमारे आते हैं उनसे आपसे डिस्कस करना चाहूँगा कि जिस तरह आपने अभी बताया कि शोर, जो लोग शोर वाले एरियाज़ में ज़्यादा रहते हैं उनके कानों की समात मुतासिर होने के कितने चांसेस होते हैं, उनको किस किस्म के मसले मसाइल आ सकते हैं? मसलन किसी का घर बिल्कुल सड़क के ऊपर है या बहुत ज़्यादा रश वाले एरिया में है या बहुत ज़्यादा उसका रश वाले एरिया में काम है, तो उसका क्या समात मुतासिर होने का कोई ख़तरा होता है? जी बिल्कुल, जो शोर है ना, ये सिर्फ हमारी समात को नहीं, बहुत सारे लोग जो हैं वो टेंशन या डिप्रेशन या एंजाइटी का शिकार भी होते हैं जो ज़्यादा शोर वाली जगह पे रहते हैं। और मैं अभी रीड कर रहा था कि कुछ स्टडीज़ हैं जो सजेस्ट करती हैं कि जो लोग ज़्यादा शोर वाली जगह पे काम करते हैं वो हाई ब्लड प्रेशर लेवल भी जो है ना उनमें वो मॉनिटर किया गया है कि वो ऑब्जर्व किया गया कि उनमें होता है। और जो आप ये पूछ रहे थे कि सुनाई में कमी का, तो ये है कि एक रिकमेंडेड जो है वो लेवल है जहाँ तक आवाज़ जो है वो कानों तक जानी चाहिए। इससे ज़्यादा जब ऊपर जाती है तो वो कानों के ऊपर जो इनके मसल्स हैं, नर्व है, उसके ऊपर स्ट्रेस पड़ता है, तो जिसकी वजह से फिर हेयरिंग लॉस का जो है ना वो चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए अगर आप शोर वाली जगह पे हैं या शोर वाली जगह पे काम कर रहे हैं तो एयर प्रोटेक्शन ज़रूर यूज़ करें, एयर मफ्स, एयर प्लग्स जो हैं वो इस्तेमाल ज़रूर करें। सर, कितनी ऊंची आवाज़ है जो मतलब इंसान नॉर्मली सुन सकता है अपने कानों से, वो उसको नुकसान नहीं देती? देखें, एक नॉर्मल जो इंसान है ना, 24 घंटे के लिए 24 घंटों में उसके पास जो 8 घंटे हैं वो 85 डेसिबल से ऊंची आवाज़ नहीं सुननी चाहिए उसे। 8 घंटे के लिए 85 सुन सकता है और बाकी जो टाइम है उसमें वो कम सुननी चाहिए उसे, जिससे उसके कानों पे कोई बहुत ज़्यादा कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होगा। लेकिन जैसे ही ये जो इंटेंसिटी है 85 से 87 या 88 होगी तो फिर जो है ना वो नेगेटिव इम्पैक्ट होने का चांसेस ज़्यादा, फिर हेयरिंग लॉस या हेयरिंग डिटीरियोरेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो वो टाइम पीरियड भी फिर हाफ हो जाता है, यानी कि अगर हम 85 डेसिबल 8 घंटे सुन सकते हैं तो 87 या 89 अगर 88 हो जाते हैं तो हम 8 से 4 घंटों पे आ जाएंगे, यानी कि वो हाफ ड्यूरेशन हाफ हो जाएगा, क्योंकि वो जो 2 डेसिबल ही हैं वो हमारी जो ऑडिटरी सिस्टम है इसको कहीं ना कहीं डैमेज कर सकती हैं, जिससे हमें हेयरिंग लॉस हो सकता है। ज़्यादातर बच्चे ईयरबड्स का, हेडफोन्स का इस्तेमाल करते हैं, हैंड फ्री का इस्तेमाल करते हैं, तो ये हमारी समात के लिए कितने नुकसानदेह है? बड़ों का भी बताना है और बच्चों का भी आपने स्पेसिफिकली बताना है। जी, बच्चों को तो बिल्कुल ही ये इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, क्योंकि इससे समात के मसाइल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। वो इस तरह से कि बच्चे अगर ये इस्तेमाल करते हैं बहुत ज़्यादा, जैसे हम लाउड म्यूज़िक सुनते हैं ये, तो हमारा जो ऑडिटरी पाथवे है वो डैमेज होने के, उसमें कान के पर्दे में या नसें हमारी वीक हो सकती हैं, या सेल हमारे जो हैं, हमारे जो कान का अंदरूनी हिस्सा है उसमें जो कोक्लिया होता है जो ऑर्गन आवाज़ सुनता है उसमें सेल्स होते हैं, ब्रिक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, वो डैमेज होने के चांसेस होते हैं। तो बच्चों में तो फिर अल्टीमेटली उनकी स्पीच भी इफ़ेक्ट होती है, क्योंकि थ्रू हेयरिंग ही हम जो है वो जो स्पीच है हमारी डेवलप होती है। और बड़ों में भी ये है कि आप पहले तो ये है कि अवॉइड करें, इनको कम से कम इस्तेमाल करें, लेकिन अगर बहुत ही ज़रूरी है आपने ये एयरबड्स वगैरह इस्तेमाल करने हैं तो कोशिश करें कि जो भी वो आप इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं, जो भी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, उसका जो वॉल्यूम है वो 50 से 60% से ऊपर ना हो, और उसका जो ड्यूरेशन है वो भी बहुत लंबा ना हो कि अगर आपने कोई 40 से 60 मिनट तक सुना है तो फिर उसके बाद एक गैप और ब्रेक आनी चाहिए। कंटिन्यूसली जो है ना अगर आप सुनेंगे तो वो एक स्ट्रेस रहेगा जो कि फिर जो है हमारे सेल्स को डैमेज कर सकता है और फिर हेयरिंग लॉस हो सकता है। अच्छा सर, आजकल तो छोटे बच्चों ने भी मोबाइल पकड़े होते हैं, हमने देखा है 3 साल 4 साल 5 साल का बच्चा, माँ ने कानों में हैंड फ्री भी बाउस्कात लगाई होती है और वो उनको पोइम्स लगाई होती हैं, तो ये कितना नुकसानदेह है? देखें, ये 2 तरह से नुकसानदेह है। एक तो हमारे जो ऑडिटरी सिस्टम है उसको ये उसमें प्रॉब्लम कर सकता है, और दूसरा वो बच्चा जो मोबाइल फ़ोन ज़्यादा देखता है या स्क्रीन टाइम जिसका हम कह रहे हैं कि वो ज़्यादा है, तो उनमें देखा गया कि उनकी जो स्पीच डिले है ना, या उनकी स्पीच की ग्रोथ में जो एक रुकावट है वो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उसकी एक ये भी वजह है कि जो स्क्रीन है ना उसमें 1 वे कम्युनिकेशन होती है, कि वो टेलीविज़न से या मोबाइल से हमें तो आवाज़ आ रही है और हम क्योंकि बोल नहीं रहे होते, रिक्वायरमेंट ही नहीं होती,
तो बच्चे जब तक बोलते नहीं हैं तो उनकी प्रैक्टिस नहीं होती बोलने की, तो वो फिर उस तरह से उनकी स्पीच ग्रो नहीं करती। तो ये उन बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा नहीं है कि उनको मोबाइल फ़ोन या टेलीविज़न दिया जाए जो 5 साल से छोटी उम्र के बच्चे हैं। कोशिश करें कि अगर 24 घंटे हैं तो कोई 10 से 15 मिनट से ज़्यादा स्क्रीन टाइम इनका ना हो 5 साल तक, एटलीस्ट जब उनकी स्पीच अच्छी तरह डेवलप नहीं हो जाती। उसके बाद फिर यह है कि स्क्रीन टाइम तो बढ़ सकता है, लेकिन हेडफोन और एयरबड्स वगैरह इस्तेमाल करना है तो उसमें वही एहतियात करनी होगी जो अभी हम जिक्र कर रहे थे। कुछ बच्चों को मजाक के तौर पे भी उनके कान पे थप्पड़ मार दिया जाता है या सर पे मार दिया जाता है, या बाज़ का टीचर से मार पड़ जाती है, अम्मी मार देती हैं कान पे, तो उसमें पर्दा का मुतासिर होने के चांसेस कितने ज़्यादा होते हैं? क्योंकि ऐसे बहुत सारे केसेस हम रोज़मर्रा देखते हैं कि जिसमें आपकी जो मेम्ब्रेन है ईयर की, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, उसको मुतासिर होने का भी खतरा आ जाता है। तो इसमें क्या आप गाइड करेंगे, इसका क्या आप? ये सर बहुत ही अनफॉर्चुनेट है कि हम इस चीज़ को जो है वो ख़त्म करने या इस चीज़ को इम्प्रूव करने की तरफ हम ध्यान नहीं करते और इस चीज़ को बहुत ही माइनर और हल्का समझते हैं और ऐसे ही कहते हैं ये तो हमने मजाक में किया था, या इसने वैसे ही कर दिया था, या वो लड़े थे तो उसने मार दिया। इससे ये होता है कि कान के पर्दे के ऊपर वो दबाव पड़ता है अचानक से, और वो समटाइम्स ऐसे होता है जब थप्पड़ लगता है तो वो आवाज़ एक सडन नॉइस एक्सपोजर होता है वो कान के लिए, जिससे हमारे जो अंदरूनी कान के हिस्से में जो सेल होते हैं वो डैमेज होने का खतरा होता है। और अक्सर देखने में भी आता है कि इस तरह के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं कि वो जी थप्पड़ लगाया था, किसी ने मजाक कर रहे थे तो उसके बाद ये सुन नहीं रहा, तो हमें तो लगा कि ये शायद वैसे ही कर रहा है, नाराज होकर बैठा है, तो हमने ध्यान ही नहीं दिया। वो 3-4 दिन गुजर गए, जब वो नहीं सुन रहा था तो फिर इन्होंने सोचा कि अच्छा, फिर भी किसी और ने मशवरा दिया कि इसको चेक करवाएं, तो हमारे तक वो केस पहुंचा। तो इस तरह से है कि वो लोग फिर चेकअप भी नहीं करवाते, वो कहते हैं वैसे नाराज हुआ बैठा है, हालांकि वो बच्चे का लॉस है। और ये भी है कि इस तरह का लॉस जो है अगर वो टाइमली उसकी इंटरवेंशन की जाए तो हो सकता है चीज़ें इंप्रूव हो जाएं, वरना वो बेचारे का जो मसला हो जाता है, जितना ख़राब हो जाता है, वो फिर सारी ज़िंदगी वैसे ही रहता है। कई केसेस सर मैंने भी ऐसे अपनी प्रैक्टिस में देखे हैं कि पहले बिल्कुल ठीक था पर्सन, लेकिन कुछ कहते हैं कि जी इसको एक्सीडेंट हुआ, इसको सर पे कोई चोट आई है डॉक्टर साहब, उसके बाद ये इसने सुनना छोड़ दिया। मैंने कई केसेस ऐसे देखे। अच्छा सर, यहाँ पे मैं थोड़ी सी आपसे बात करूंगा कि ये जो हमारा कंडक्टिव हेयरिंग लॉस और सेंसरी हेयरिंग लॉस है, इसमें क्या डिफरेंस है, इसका किस तरह पता चलता है? देखें, जो हमारा कंडक्टिव हेयरिंग लॉस है ना, जैसे कि नेम ही वो बता रहा है, कंडक्शन में प्रॉब्लम होती है, आवाज़ सही से कंडक्ट नहीं हो पाती। ये प्रॉब्लम इस तरह का है जिसमें हमारे कान के बैरूनी हिस्से में, जो कान बाहर से लेके कान के पर्दे तक है, इसमें अक्सर प्रॉब्लम ये होता है कि कान के अंदर मैल है ज़्यादा, जिन लोगों की मतलब बहुत ज़्यादा वैक्स बनती है या जो लोग क्लीन नहीं करवाते उनमें वैक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और कान ब्लॉक कर देती है। समटाइम्स छोटे बच्चों में या बड़ों में भी ये देखने को मिलता है कि कोई चीन कान के अंदर फंस गई जिसकी वजह से आवाज़ अंदर जाना बंद हो गई। तो ये इन चीज़ों को रिमूव करने की ज़रूरत होती है। इसका बहुत ही सिंपल तरीका है कि अगर कान की चीज़ अंदर कोई फंसी है तो ENT डॉक्टर्स को दिखाया जाए, और वैक्स भी है तो वो ड्रॉप्स रिकमेंड करते हैं आपको, वो ड्रॉप्स आप यूज़ करें, वो वैक्स सॉफ्ट हो जाती है और फिर वो रिमूव कर लेते हैं। इसी तरह कान के दरमियानी हिस्से में भी बाज़ औक़ात वो लोग जिनको नज़ला ज़ुकाम, एलर्जी या इस तरह के मसाइल रहते हैं, तो कान के दरमियानी हिस्से में उनके फ्लूइड जो है ना वो अक्सर बिल्डअप हो जाता है, जिसकी वजह से आवाज़ जो है वो आउटर ईयर से इनर ईयर तक सही पास नहीं हो पाती क्योंकि दरमियान में ब्लॉकेज आ जाती है। तो उनका तो ये होता है कि वो फिर किसी भी ENT डॉक्टर को दिखाते हैं, तो वो उनका वो कोर्स करवाते हैं, मेडिकेशन होती है, तो वो चीज़ें इंप्रूव हो जाती हैं, जो उनका लॉस होता है वो रिकवर बैक हो जाता है जहाँ पे वो पहले सुन रहे होते हैं वहाँ पे। ये जो कंडक्टिव हेयरिंग लॉस है ये रिकवरेबल होता है, रिवर्सेबल होता है। इसमें जो है वो मसला थोड़ी देर के लिए रहता है, लेकिन अगर हम एहतियात करें तो फिर आइंदा भी होने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जो दूसरी तरह का मसला है जिसे हम सेंसिन्यूरल हेयरिंग लॉस कहते हैं, वो हमारे कान के अंदरूनी हिस्से, तीसरा जो हिस्सा है वहाँ पे जो हमारा ऑर्गन है आवाज़ सुनने के लिए, कोक्लिया, उसके अंदर जो सेल्स होते हैं उनके डैमेज हो जाने से, या हमारी वो जो ऑडिटरी नर्व है जो आवाज़ को कान से दिमाग तक लेके जाती है, उसमें किसी वजह से प्रॉब्लम हो जाने से, कोई ट्यूमर है या एक्सीडेंट से कोई चोट लगी है, कोई इंजरी हो गई है, उसकी वजह से जो प्रॉब्लम होता है उसे हम सेंसिन्यूरल हेयरिंग लॉस कहते हैं। और जब एक दफ़ा ये लॉस हो जाता है तो ये रिकवर बैक नहीं होता। इसमें फिर ये होता है कि हम हेयरिंग एड्स जो है वो पहनाते हैं जिससे आवाज़ उन्हें बेहतर सुनाई देती है, और जिन लोगों को हेयरिंग एड्स से फ़ायदा नहीं होता
वो फिर कोक्लियर इम्प्लांट करवाते हैं। अच्छा, और इसका ये टेस्ट क्या होता है, ये प्योर टोन ऑडियोमेट्री, इसको किस तरह ये चेक किया जाता है, ये किस चीज़ में काम आता है? जी, जो बेसिक हेयरिंग एवेल्युएशन है उसका जो टेस्ट है अडल्ट्स में ख़ास तौर पर और छोटे बच्चों में जो 3 साल से बड़े बच्चे हैं उसको हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट कहते हैं, जिसमें डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे मतलब यानी कि भारी आवाज़ें हैं, दरमियानी आवाज़ें हैं, तीखी आवाज़ें हैं, वो एक स्पीच स्पेक्ट्रम है। उसके अंदर हम आवाज़ों की जो इंटेंसिटी है, लाउडनेस है, वो चेक करते हैं। वो पेशेंट को प्रेजेंट की जाती हैं, फिर पेशेंट का रिकॉर्ड जो है वो नोट किया जाता है। उसके अकॉर्डिंग हम उन्हें बताते हैं कि आपकी हेयरिंग जो है वो किस तरह की है, और अगर लॉस है तो किस नौइयत का है, क्या वो सेंसी न्यूरल लॉस है, कंडक्टिव लॉस है या मिक्स लॉस है, या उसकी टाइप कितनी है, क्या वो माइल्ड लॉस है, मॉडरेट है। वो सारी चीज़ें जो है ना, ये ऑडियोग्राम का एक ग्राफ बनता है, उससे हम बताते हैं। और ये टिम्पैनोमेट्री क्या टेस्ट है? जो टिम्पैनोमेट्री है ये कान के पर्दों का टेस्ट है, जी सर। जो हमें ये बताता है कि कान के पर्दे की इस वक्त मूवमेंट कैसी है, जब आवाज़ स्ट्राइक करती है तो वो कितना वाइब्रेट करता है, कितनी कंप्लाइंस है कि वो आवाज़ को आगे पास कर रहा है। और दूसरा ये कि कान के अंदर अगर कोई फ्लूइड है, कोई रेशा है, वो उसके बारे में भी इंडिकेशन हमें मिलती है कि पीछे कोई फ्लूइड या पस मौजूद है। और समटाइम्स ऐसे होता है कि जो मिडल ईयर है वहाँ पे नेगेटिव प्रेशर होता है। हमारे नाक और कान को एक ट्यूब मिलाती है अंदर से, यूस्टेशियन ट्यूब उसे कहते हैं। समटाइम्स वो ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से कान के अंदर प्रेशर कम हो जाता है और जो कान के पर्दे के ऊपर एक दबाव पड़ता है। समटाइम्स उसकी वजह से भी जो सुनने की शिकायत है वो देखने को मिलती है। तो ये चीज़ें हम दोनों टेस्ट करके फिर ही बता सकते हैं कि किस तरह का और किस जगह पे लॉस है, तो और उसका फिर इलाज भी उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ही होता है। अच्छा सर, कान का पर्दा मुतासिर होने से समात मुतासिर होती है? जी बिल्कुल, कान का पर्दा जो है ना, ये मुतासिर जब होता है ना, तो फिर ये है कि वो कंडक्टिव एलिमेंट जो है वो ऐड हो जाता है, क्योंकि आवाज़ सही से कान के अंदर नहीं पहुंचती, क्योंकि कान का पर्दा ही वो पहला स्टेप होता है, वो स्टॉप होता है जहाँ पे आवाज़ आके स्ट्राइक करती है। और फिर हमारे कान के दरमियानी हिस्से में 3 छोटी छोटी हड्डियाँ होती हैं जिन्हें मिडल ईयर ऑसिकल्स कहते हैं, तो आवाज़ वहीं से पास करती है। तो जब वहाँ पे आवाज़ कैच नहीं होती तो फिर आवाज़ की जो इंटेंसिटी है ना वो कम हो जाती है। उससे यह है कि पर्सन सुनता तो है लेकिन वो कम हो जाता है। उसके फिर 2 तरीके होते हैं। अगर तो ये प्रॉब्लम अभी हुआ हो, मतलब बिल्कुल फ्रेश हो, तो फिर कोशिश की जाती है कि उनके कान के पर्दे की सर्जरी करवाई जाए ताकि वो बेहतर हो। और अगर वो मसला काफ़ी पुराना हो गया है तो फिर बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि इतनी कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं कि वो कान के पर्दे की अगर सर्जरी भी कर दी जाए तो बेहतर ही नहीं होती। तो फिर हम आला जो है ना, हेयरिंग एड जो है वो प्रेफर करते हैं कि वो लगाया जाए। अच्छा सर, आपने आगे भी मुख्तसर सी बात की थी, मैं इसमें पूछना चाहूँगा कि कानों में जो वैक्स है इसकी सफाई करना कितनी ज़रूरी है? जो कान के अंदर वैक्स है ना, ये पहले तो हमें थोड़ा सा ये समझने की ज़रूरत है वैक्स क्या है और क्यों बनती है। जी बिल्कुल। वैक्स जो है ना, ये एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म पे काम करती है, जो हमारे कान को जो है वो फॉरेन बॉडी से, बाहर की इर्द गिर्द की कोई चीज़ें हैं उससे बचाती है। और दूसरा ये है कि कान की जो अंदर मैल बनती है इसकी सफाई जो है ये आप हमें करवानी चाहिए जब जब हमें लगे कि कान के अंदर ये वैक्स बहुत ज़्यादा हो गई है या हमें आवाज़ सुनने में मुश्किल हो रही है, क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। कुछ लोगों में तो ये फ्रीक्वेंटली बिल्डअप होती रहती है और कुछ लोगों में कभी कभार ऐसे भी होता है कि वो पूरी ज़िंदगी कभी कान साफ़ करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन ये है कि जब आपको लगे कि कान ऐसे बंद बंद या भारी भारी महसूस हो रहा है तो एक दफ़ा अपने किसी भी ENT डॉक्टर को या ऑडियोलॉजिस्ट को आप एक दफ़ा विज़िट करें, उनसे कंसल्ट करें। और फिर ये होता है कि वो आपको जो है वो वैक्स रिमूवल की वो टेक्निक्स बताते हैं, फिर आपने जो है वो उनके पास आना होता है और वो वैक्स जो है रिमूव कर लेते हैं। उससे ये है कि वो आपका कान बिल्कुल साफ़ हो जाता है, वो जो एक भारी भारीपन महसूस होता है या कान जो ब्लॉकेज फीलिंग होती है वो ख़त्म हो जाती है। अच्छा सर, ये जो लोग कान में चाबी मारते हैं या कान में ईयरबड से उसको मज़ीद वैक्स को आगे अपने बिल्कुल पर्दे के साथ टच करने लग पड़ते हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे? देखें, जो कॉटन बड्स हैं ना वो एक्चुअली तो कान की सफाई के लिए होने ही नहीं चाहिए, सही बात तो ये है। और अगर हम उन्हें इस्तेमाल करें तो बिल्कुल ही कान के ये जो सुराख की ओपनिंग है यहाँ तक, हमें डीपली जो है ना उन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे ये होता है कि वो जो वैक्स है वो कान के पर्दे की तरफ पुश हो जाती है और कान के पर्दे के ऊपर एक स्ट्रेस रहता है, जिससे हम जो आवाज़ है वो उतनी अच्छी नहीं सुन पाते और समटाइम्स कान का पर्दा ख़राब होने का भी खदशा होता है।
और ये है कि वो जब आगे पुश हो जाती है तो वो वैक्स बनना तो जारी रहती है, वो आहिस्ता आहिस्ता जब ज़्यादा हो जाती है तो फिर पूरी केनाल को ही बंद कर देती है, जो कि हाँ जो प्रेशर देती है, और ये पेनफुल भी होता है काफ़ी। और दूसरी जो बात है कि हम चाबी या कोई भी चीज़ पड़ी है वो कान में मारते हैं, तो क्योंकि कोई भी चीज़ है हमें नहीं पता ये कितनी साफ़ है या कितनी नहीं, तो हम कान के उस हिस्से में उसे इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो हमने बाद में खुद साफ भी नहीं करना। तो ये है कि वो जो उसके ऊपर जर्म्स हैं, जो जरासीम है, वो कान के अंदर चले जाते हैं और वो फिर मुख्तलिफ तरह के जो है इन्फेक्शन जो है ना वो कॉज करते हैं। तो इसलिए कोई चाबी शाबी या इस तरह की चीज़ तो इस्तेमाल करनी, लोग पेंसिल पकड़ के पेंसिल भी करते हैं जी, पिन्स जो है अक्सर फीमेल्स जो है वो पिन्स जो बालों में लगाती हैं, रोजमर्रा हम अपनी ओपीडीज में देखते हैं कि इस तरह के मसले मसाइल। इनको तो कल ही एक पेशेंट आया जी, कान में मैंने तीली मारी और उसका वो कान में ब्लड निकल रहा था। तो इस तरह के काफी वो ट्रॉमा इंजर करते हैं अपने कान को। इस तरह की चीजें तो बिल्कुल डिस्करेज करनी चाहिए। और जो कॉटन बड है अगर आपने वो भी इस्तेमाल करना है तो बिल्कुल ही ओपनिंग तक करें, क्योंकि आप ट्रेन नहीं है, आप ट्रेन प्रोफेशनल नहीं है इन चीज़ों को डील करने के लिए। तो इसलिए जो इनके प्रोफेशनल्स हैं, ENT डॉक्टर या ऑडियोलॉजिस्ट, आप उनसे ही रुजू करें, वो फिर आपको बेहतर बताएंगे कि अब क्या करना चाहिए, क्या बेस्ट ऑप्शन है। अच्छा सर, ये कानों में तेल डालना, सरसों का तेल डाल लिया, जैतून का तेल डाल लिया, लौंग का तेल डाल लिया, या रोगनी बादाम डाल लिया, या किसी भी किस्म का इस तरह फ्लूइड कानों में डाल लेना किसी भी मसले के लिए, लोग आप देखते ही होंगे सर जी जी कि करते हैं इस तरह के टोटके वगैरह कानों के लिए। मुझे इसका बताएं कि ये आया ज़रूरी होते हैं या ये कितना नुकसान देते हैं कान को? देखें, कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसमें इस तरह का कोई फ्लूइड या कोई लिक्विड हमें कान में डालना चाहिए? कोई भी वैसे ऐसी कंडीशन नहीं है जिसमें हमें ये ऑयल वगैरह इस्तेमाल करने चाहिए। और ख़ास तौर पर जो हम बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में के कान बह रहे हैं, अक्सर पेशेंट जब आते हैं तो कान बह रहे होते हैं और हम देखते हैं तो आगे कान का पर्दा दिखाई नहीं देता, बिल्कुल ब्लॉकेज होती है। ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है जिसमें ये ऑयल्स जो हैं हम इस्तेमाल करें और कान के अंदर अगर कोई ख़राबी है, कोई मसला है तो वो इम्प्रूव हो जाए, बजाय इसके कि ये कुछ इम्प्रूव करें ये और ख़राब कर देते हैं। कि आउटर ईयर जो पहले बिल्कुल ओपन था, साफ था, हम उसको भी ब्लॉक कर देते हैं। अब हम यहाँ से कोई मुआयना ही नहीं कर सकते। अगर एक पर्सन है वो ऑडियोलॉजी मतलब क्लिनिक में आता है और अपना हेयरिंग एवेल्युएशन करवाना चाहता है और अगर उसके कान बंद हैं ऑयल से, तो हम आगे प्रोसीड ही नहीं कर सकते, क्योंकि आउटर ईयर तो एटलीस्ट हमारे पास होना चाहिए, हम कान के पर्दे को देख सकें, उसका मुआयना कर सकें, फिर आगे एवेल्युएशन भी उसी बेस पे होगी। तो ऑयल्स वगैरह यूज़ करने को तो बिल्कुल ही हम डिस्करेज करते हैं कि वो इस्तेमाल ना करें। हाँ, कुछ लोगों में यूं होता है कि बहुत ही रेयर चांसेस होते हैं, और वो भी ये भी ENT डॉक्टर या ऑडियोलॉजिस्ट ही डिसाइड कर सकता है, आप घर में बैठ के इसको नहीं कर सकते। जैतून का तेल जो है ना वो हम सिर्फ एक ड्रॉप उन लोगों में जिनको कभी कभार ऐसा महसूस होता है कि कभी इचिंग हुई है कान के अंदर या कुछ इस तरह से डिस्कम्फर्ट कभी फील होता है, तो हम भी बहुत ही वो सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, वो फैक्टर्स को देखते हुए फिर बताते हैं कि आप सिर्फ एक ड्रॉप जो है ना वो जैतून का तेल। ऐसे केसेस होती हैं जिसमें मैंने देखा है कि ENT जो स्पेशलिस्ट है, बाज़ का ट्यूब्स होती हैं जो आपको अंदर कान में डालने के लिए दी जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर मेरी वालदैन से यही गुजारिश होती है कि अमूमन छोटा बच्चा मैं देखता हूँ आते हैं, डॉक्टर साहब ये बहुत रो रहा था, मुझे लगा कि इसके कान में दर्द है, मैंने इसके कान में तेल डाला है और गर्म तेल डाला है। अब देखिए छोटा 2 माह का बच्चा है, उसका कुछ भी नहीं, लेकिन वो कान गर्म तेल डाल के आपने उसके कान में मजीद उसको दर्द की वजह वो बना होगा। तो इस तरह के जो भी हैं ये डिस्करेज किए जाते हैं कि आप डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक कुछ भी इस तरह का ना करें। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। असल में ये है कि हम एक ये भी चीज़ जो है वो थोड़ी हमारे मुआशरे में गलत है, वो इस तरह से कि लेट्स सपोज किसी एक पर्सन के लिए, किसी एक पेशेंट के लिए एक स्पेसिफिक कंडीशन में हमने उसे कोई हिदायत दी है, कोई मेडिसिन दी है या कुछ कहा है कि आपने ये एक्टिविटी करनी है या ये वर्जिश करनी है, तो वो अब अगर किसी और को फैमिली मेंबर में मसला हुआ है, कोई हमसाये को, कोई कुलीग को, तो वो सारा कुछ उन्हें बता देगा। अब ये नहीं पता कि उनको इससे क्या नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकते हैं। जैसे अगर वो हाइपरटेंसिव है तो उसके लिए डिफरेंट मेडिकेशन होगी इसकी, अगर वो शुगर का पेशेंट है तो उसके लिए मुख्तलिफ होगी, अगर ऑटोटॉक्सिसिटी होती है उसे तो उसके लिए मुख्तलिफ। तो ये सारी चीज़ें जो है ना ये हम आमतौर पर नहीं समझते। हम एक ही बंदा डॉक्टर के पास जाता है, वो दवाई जो है वो फिर सारी फैमिली खाती है, इस तरह से होता है। तो को भी डिस्करेज करने की जरूरत है। अच्छा सर, मैंने अक्सर देखा है कि कुछ लोग होते हैं बहुत ज़्यादा क्रोनिक, उनका होता है कि जी मुझे पता है डॉक्टर साहब कि मेरे कान का पर्दा मुतासिर है,
अब इसमें से मुझे रेशा भी मुसलसल आता रहता है, मतलब 2 माह बाद आने लग पड़ा, 4 माह बाद आने लग पड़ा। वो बहुत मेडिकेशन लेते हैं और आहिस्ता आहिस्ता से ज़्यादातर मैंने केसेस पे यही सुना और एक्सपीरियंस किया कि उनकी आवाज़ भी, जो समात है उनकी, वो मुतासिर होने लग पड़ती है। तो इसका क्या ट्रीटमेंट है? देखें, ये जो है ना, ये मसला इस तरह से है कि कान के अंदर से जब रेशा आने लगे ना, तो हमें फ़ौरन ही उसका ट्रीटमेंट करवा लेना चाहिए। मोस्टली ये जो क्रोनिक केसेस की आपने जिक्र की ना, क्रोनिक सुपरेटिव ओटाइटिस मीडिया उसे हम कहते हैं, जिसमें कान का अंदर से जो रेशा है वो काफ़ी लॉन्ग स्टैंडिंग जो है वो होता है। उसमें ये होता है कि जब वो रेशा आना शुरू हुआ या जब वो स्टार्ट हुआ तो उसकी इतनी परवाह ना की, फिर 2-4 साल गुजर गए, 5 साल गुजर गए, फिर किसी ने कहा कि मैं आपको चेक करवाता हूँ, तो वहाँ गए। फिर इन्होंने सोचा कि हम 2 दिन दवाई खाएंगे तो सारा कुछ सही हो जाएगा। तो जब मसला इतनी देर से चल रहा हो तो वो फिर 1-2 दिनों में उतनी जल्दी रिकवर बैक नहीं करता। एक इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि हमें फिर उतना ही टाइम देना पड़ता है। एक वो बंदा जिसका रेशा 1-2 दिनों में स्टार्ट हुआ है, वो तो हो सकता है 1 हफ्ते बाद सही हो जाए, लेकिन जिसका 5-6 साल हो गए हैं, कान के अंदर और पता नहीं कौन कौन सी चीज़ उसने ख़राब कर दी हुई है, तो फिर 2-3 दिन दवाई खाने से उसकी बेहतरी आने के चांसेस काफ़ी कम है। हाँ, ये कि उसे चाहिए कि वो जो कोर्स है वो अपना करता रहे। पहले सबसे पहले रेशा रुकेगा, फिर हम देख सकेंगे अब कौन कौन सी चीज़ मुतासर है, फिर उसके अकॉर्डिंग ही इलाज होगा। हम क्योंकि थोड़ी जल्दबाज हैं, हम चाहते हैं कि जी हम डॉक्टर के पास गए हैं तो बस वहीं सारा कुछ हो जाए, चाहे हम दवाई भी ना खाएं। मतलब हमारी नेचर इस तरह की, तबीयत मजाज हमारा इस तरह का है। तो ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है। जब आपने प्रॉब्लम को इतना लटकाया है तो अब उसकी बारी है, वो भी फिर आहिस्ता आहिस्ता ही अब बेहतर होगा। अच्छा सर, कुछ लोग अक्सर ये एक बात होती है कि जी कानों के जो बाल हैं, अब हमारे नॉर्मली बाहर भी बाल होते हैं और कान में अंदर भी बाल हैं, तो जी इसको रिमूव करवाना चाहिए या नहीं? इसके बारे में आप क्या सजेस्ट करते हैं? जी, जो तो कान के बाहर वाले यानी कि एक्सटर्नल ईयर के ऊपर, ये जो पिन्ना है हमारा, इसके ऊपर ईयर्स हैं, इनको रिमूव करवा लेने से हमारी हेयरिंग के ऊपर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इन्होंने हमारी जो आवाज़ की कंडक्शन है उसमें कोई ख़ास रोल प्ले नहीं करना। जो लोगों का थोड़ा सा ये है कि वो बाल हैं अच्छे नहीं लग रहे, वो फिर रिमूव करवा लेते, कॉस्मेटिकली अगर देखा जाए, रिमूव करवाना है तो वो करवा सकते हैं, वो करवा लें। लेकिन जो कैनाल के अंदर बाल हैं वो बिल्कुल वैक्स की तरह, जैसे हम वैक्स का जब जिक्र कर रहे थे, तो वैक्स की तरह ये भी जो फॉरेन बॉडीज होती हैं उसको कैप्चर करते हैं, हमारे कान के पर्दे की तरफ नहीं जाने देते ताकि अंदर कोई खराबी ना हो। तो वो बेसिकली प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म पे काम करते हैं, फिल्टर का काम करते हैं। वो चीज़ों को वहाँ पे रोकते हैं और ताकि हमारा जो ओडीटी पाथवे है, ओडीटी सिस्टम है, वो सही काम करता रहे। तो वो रिमूव करवाने जो है ना वो बेहतर नहीं है। अच्छा सर, बहुत कॉमन मसला है, बास का छोटे बच्चों में भी आता है, बड़ों में बहुत ज़्यादा कॉमन है, कानों में आवाज़ आना, शोर आना, सीटियाँ बजना। इसकी सर क्या वजह है? इस पे ज़रा थोड़ा सा ब्रीफली बताएं। इसके साथ ही बास का फिर जब आप हेयरिंग एड लगाते हैं तो जो लोग कहते हैं कि जी मुझे इससे भी शां शां की आवाज़ें आ रही हैं, तो क्या ये जो कानों के मसाइल हैं ये लोगों में चक्कर भी लाते हैं? मतलब कहते हैं कि जी मैंने एड पहना है तो मुझे चक्कर आने लग पड़े हैं, या डॉक्टर साहब मुझे कानों में आवाज़ें आती हैं उसके साथ मुझे चक्कर भी आते हैं। तो इसका क्या आपके पास जो आप किस तरह उनको मैनेज करते हैं? अच्छा, जो कान के अंदर शोर है ना, इसे हम जो इसके लिए एक टर्म यूज़ करते हैं वो टिनाइटिस कहते हैं हम इसे। कान के अंदर जो शोर है, गैर ज़रूरी शोर, यानी कि बाहर कोई आवाज़ नहीं थी लेकिन कान के अंदर शोर है। ये डिफरेंट जो है ना वो कंडीशंस में हो सकता है। कान की आउटर ईयर में वैक्स ज़्यादा बिल्डअप हो जाए, उसकी वजह से भी कान के अंदर शोर आने लगता है। मिडल ईयर में भी प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि मिडल ईयर ओसिकल जो है कान के दरमियानी हिस्से में जो हड्डियां होती हैं वो जब स्टिफ हो जाती हैं रेशे की वजह से, फ्लूइड की वजह से, तो तब भी हमें कान के अंदर शोर आने लगता है। और फिर हमारे कान का जो अंदरूनी हिस्सा है वहाँ पर भी प्रॉब्लम होने से, हमारे सेल डैमेज हो जाने से ये चीज़ें होती हैं कि हमें वो परसीव होता है कि कान के अंदर शोर है। फिर जो ये जो शोर है इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो डिफरेंट लोगों में मुख्तलिफ हैं। मतलब इस तरह से है कि इसका जो साइकोलॉजिकली इफ़ेक्ट है या सोशली इफ़ेक्ट है वो डिफरेंट होता है। मतलब कुछ लोगों को सिर्फ ये प्रॉब्लम होता है कि उन्हें जी फोकस करने में मुश्किल होती है, सोने में, लेकिन कुछ लोग इसकी वजह से स्ट्रेस या एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं। तो ये मतलब आपका रिएक्शन है टूवर्ड्स दैट साउंड कि आप किस तरह से उस चीज़ को ले रहे हैं। अब ये जो शोर है ये इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि हमारे कान के अंदर कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुकी है।
लेकिन ये इटसेल्फ कोई बीमारी नहीं है, ये सिम्टम है कि कान के अंदर कोई प्रॉब्लम है। अब हम जो कर सकते हैं जब ये स्टार्ट हो जाए तो वो ये है कि हम सबसे पहले तो यूं करें कि हम किसी भी अच्छे ENT डॉक्टर को और उसके बाद किसी भी अच्छे ऑडियोलॉजिस्ट से अपना मुआयना करवाएं, उनका ओपिनियन लें कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं और हमारे कान का स्टेटस क्या है, वो किस तरह से, वो मुतासर तो नहीं हो रहा। मोस्टली ऐसा होता है कि टिनाइटस जो है वो तब स्टार्ट होता है जब हेयरिंग लॉस भी होता है, लेकिन बहुत सारे लोगों में ऐसा भी होता है कि उनकी हेयरिंग बिल्कुल ठीक होती है, टिनाइटस फिर भी स्टार्ट हो गया होता है। तो अक्सर वो अवामिल जो इसके पीछे होते हैं, कार फरमा होते हैं, वो उसमें स्ट्रेस, एंजाइटी, ये चीज़ें, फिर वो लोग जो शोर वाली जगह पे काम करते हैं या सडन नॉइस एक्सपोजर जो है वो हुआ हो उनका, उन लोगों में ये मसाइल देखने को मिलते हैं। तो और इसके अलावा कान के दरमियानी हिस्से में रेशे की वजह से, जो कान के अंदरूनी हिस्से में 3 हड्डियां होती हैं, उनकी स्टिफनेस की वजह से, तो उसमें करना ये होता है कि हमें जो भी प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट करवाना होता है, जिससे ये चीज़ें बेहतर हो जाती हैं काफ़ी हद तक। लेकिन वो लोग जिनके कानों में सिर्फ शोर हो और सुनाई उनकी ठीक हो, उनके लिए फिर कुछ स्ट्रेटजीज़ होती हैं। टिनाइटस काउंसलिंग हम उनकी करते हैं कि वो साउंड थेरेपी होती है उनकी, कि आपको जब लगे कान के अंदर शोर बहुत ज़्यादा है तो आपने डिफरेंट साउंड सुननी है, जैसे ये पिंक नॉइस है, वाइट नॉइस है, जो मास्किंग साउंड्स होती हैं, या अगर आप म्यूज़िक, नात, तलावत कुछ भी सुनते हैं तो थोड़ी देर वो सुने। इस तरह से ये होता है कि हमारा जो फोकस कान के अंदरूनी हिस्से में शोर सुनने की तरफ होता है वो हट के हम बाहर वाली आवाज़ें सुनने लगते हैं। तो जब हम इस तरह से बाहर वाली आवाज़ों को सुनते हैं तो एक्चुअली हम खुद को ट्रेन कर रहे होते हैं कि कैसे हमने अपने कान के अंदर वाली आवाज़ों को इग्नोर करते हुए जो कोई काम की बात है या कोई कम्युनिकेट कर रहा है उसके ऊपर फोकस करना है। तो आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों को, ये स्ट्रेटजीज़ को जब हम अपनाते हैं तो ये जो कान के अंदर शोर है उसके बावजूद भी हम काफ़ी हद तक हम खुद को बेहतर महसूस करवाने के काबिल हो जाते हैं। कान के अंदर जो शोर है वो मोस्टली ऐसे होता है कि वो ठीक नहीं होता, क्योंकि वो कोई प्रॉब्लम, वो खुद कोई प्रॉब्लम नहीं होता, वो बाकी प्रॉब्लम्स के साथ जुड़ा होता है। तो हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत होती है कि हमने अब इसके साथ लेके चलना है, डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ को अपना के। उसमें ये है कि हम थोड़ी सी एक्सरसाइज करें, वॉक करें, उसको थोड़ा सा, फिर स्ट्रेस, एंजाइटी, उसको जो है कैसे हमारा सेल्फ कंट्रोल जो है उसके ऊपर काम करें, ताकि स्ट्रेस, एंजाइटी जो है ना उसके अगेंस्ट हमारा रिएक्शन बहुत सीवियर ना हो। ये चीज़ें हैं। फिर इसके अलावा ये है कि अगर हम कॉफ़ी या चाय ज़्यादा इंटेक करते हैं तो उसकी वजह से भी ये जो टिनाइटस है ट्रिगर हो सकता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं बेसिकली जिसको हम अगर थोड़ा सा इम्प्रूव करें तो टिनाइटस हमारा काफ़ी बेहतर हो जाता है। अच्छा सर, तो इसके साथ आप ENT वालों के साथ मिलके क्या इसकी मेडिकेशन क्या करते हैं? कोई ज़रूरत पड़ती है या सिर्फ इसी तरह बेहतर हो जाता है? क्योंकि टिनाइटस का कोई एक फैक्टर नहीं होता, क्योंकि इसकी जो कॉजेज़ हैं वो अननोन ही हैं, ये डिफरेंट कॉजेज़ की वजह से होता है। तो समटाइम्स ऐसे होता है कि जो ENT स्पेशलिस्ट हैं वो स्पेशल केसेस में कुछ मेडिकेशन करते हैं और जिससे टिनाइटस में इम्प्रूवमेंट आती है। लेकिन क्योंकि ये उनकी फील्ड से रेलेवेंट है तो वो मद्देनज़र रखते हुए कि किस केस में मेडिकेशन की ज़रूरत है या किस केस में इससे इम्प्रूवमेंट आ सकती है वो फिर ही सजेस्ट करते हैं। आपने बहुत अच्छी बात की है सर। मेरा भी ज़्यादातर लोगों को, जब मेरे पेशेंट्स इस तरह आते हैं इन केसेस से, तो मैं उनको सिंपल यही बताता हूँ कि चक्कर आना या कानों में शोर आना, आवाज़ें आना, ये एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है, पेचीदा ये चीज़ें। इसमें आपका दिमाग शामिल होता है, आपकी आंखें इसमें इन्वॉल्व होती हैं, इसमें आपका नाक इन्वॉल्व होता है, इसमें आपके कान, इसमें आपके गर्दन के मोरे, फिर सिनाइल फैक्टर जिस तरह आपने कहा कि एज रिलेटेड होता है, फिर आपका स्ट्रेस लेवल क्या है, आपका गला इसमें इन्वॉल्व होता है। तो ये सारा चूंकि आपका फ्लूइड इम्बैलेंस हो रहा है या जो भी, तो ये सारी केसेस इस वजह से। लेकिन आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया, इसको बताया। अच्छा सर, एक आखिरी सवाल के कान में पानी चला गया है तो उसके लिए क्या किया जाए? कान के अंदर पानी चला गया है, चलें हम इसको यहाँ से शुरू करते हैं कि कान के अंदर पानी जाने से पहले कैसे रोकें, फिर कान के अंदर पानी जाने को फिर हम डिस्कस करते हैं। कोशिश करें कि जब आप नहा रहे हैं, वज़ू कर रहे हैं, अगर आप शावर से नहा रहे हैं तो आपका सर ऐसे हो ताकि वो कान के ऊपर डायरेक्टली पानी ना पड़े। अगर आप ऐसे नहा रहे हैं तो चांसेस हैं कि वो पानी कान के अंदर जा सकता है। और अगर आपको लगता है, आपका एक्सपीरियंस रहा है कि कान के अंदर पानी जाता है, तो फिर आप कॉटन को थोड़ा सा सोख करके किसी भी ऑयल के साथ यहाँ केनाल की ओपनिंग पे आप रख सकते हैं, जिससे कान के अंदर पानी नहीं जाता। लेकिन लेट्स सपोज अब कान के अंदर पानी चला गया,
तो पहले तो कोशिश करें कि कान को उस साइड को वो थोड़ा सा लेवल लो कर दें ताकि वो पानी जितना खुद ब खुद निकल सकता है निकले। और फिर किसी भी अपने करीबी ऐसे करने से निकल जाता है पानी ना? मोस्टली निकल जाता है क्योंकि वो हेयर्स होते हैं और वैक्स होती है, वो बाज़ औक़ात वहाँ पे ना ट्रैप हो जाता है कहीं, जिसकी वजह से हमें ब्लॉकेज फीलिंग रहती है, आवाज़ सही नहीं सुनाई देती। तो आपने फिर यूं करना है कि सबसे जो करीबी आपके कोई भी ईएनटी डॉक्टर है उसको विजिट करें, वो एक दफ़ा मुआयना करेंगे और मोस्टली वो सक्शन करते हैं जिससे वो वैक्स और पानी ये सारा कुछ निकल आता है और हम रिलैक्स फील करते हैं और कान साफ़ हो जाते हैं। लेकिन अक्सर ये भी देखने को मिलता है कि ऐसा कोई मसला होता है तो हम घर में ही कुछ ना कुछ करते हैं, कॉटन बड डाल रहे होते हैं। वो जो चीज़ें हैं वो हम कर तो शायद अपनी बेहतरी के लिए होते हैं, लेकिन वो चीज़ें हमारे ऑडिटरी सिस्टम के लिए जो है ना वो बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट रखती हैं, तो वो नहीं करना चाहिए। किसी भी ईएनटी को दिखाना चाहिए, वो इसकी सफाई करेंगे और बेहतर हो जाएगा। अच्छा, मैं एक और चीज़ यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि अक्सर लोग जो हैं वो उनके डिफरेंट एक्सपीरियंस जो हैं वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि वो हेयरिंग एड्स तो इस्तेमाल करते हैं और उसके बावजूद जो है ना वो उनकी कंप्लेन ये होती है कि कान के अंदर जो शोर है वो ख़त्म नहीं हुआ या कान के अंदर शोर और बढ़ गया है। तो उसमें भी 2-3 चीज़ें होती हैं कि पहले देखा जाए कि क्या वो हेयरिंग एड जो है वो उस पर्सन के लिए, उसकी स्पेसिफिक नीड्स के लिए क्या अप्रोप्रिएट था। अगर वो था तो उसकी फिर एडजस्टमेंट जो है ना वो उसकी नीड्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, जिससे यूँ होता है कि एक तो बाहर से आवाज़ें आना बंद हो जाती हैं और 50% लोगों में ये देखने को मिला है कि जिन लोगों को कान के अंदर शोर आ रहा हो हेयरिंग एड पहनने से वो मास्क हो जाता है, क्योंकि वो बाहर की आवाज़ें सुनना दोबारा शुरू कर देते हैं जिसकी वजह से कान के अंदर का शोर है वो दब जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें करने की ज़रूरत है कि हम हेयरिंग एड जो है ना वो ख़ास तौर पर टिनाइटस के पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छे से ट्यून करें ताकि वो दोनों चीज़ों को जो है वो इम्प्रूवमेंट उसमें ला सके। अच्छा हसन, मुझे बताइएगा कि हम अपनी समात को बेहतर रखने के लिए क्या इक़दाम करें? सर, ये बहुत अच्छा सवाल है और इसके ऊपर हमें सब लोगों को ही काम करने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये है कि हमने अपनी जो डाइट है उसको बहुत ही हेल्दी रखें, कोशिश करें कि ईयर, नोज़, थ्रोट इस तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर होता है तो प्रोलॉन्ग ना होने दें, फ़ौरन ट्रीट करवाएं। सबसे पहले तो ये है, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि कानों का मसला तो वो कहते हैं कि नहीं हुआ लेकिन सुनाई में कमी हो गई, तो वो पता चलता है कि उन्हें नज़ला ज़ुकाम, चेस्ट इन्फेक्शन, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, ये इस तरह के मसाइल रहते हैं। तो सबसे पहले तो हमने इन चीज़ों को जो है ना वो करना है, मैनेज करना है कि ये ज़्यादा मसाइल ना हो। फिर कोशिश करनी है कान के अंदर हम खुद कुछ ना करें, क्योंकि ज़ाहिर है हम इसके ट्रेंड प्रोफेशनल नहीं हैं, तो हमें जो ट्रेंड है, जो प्रोफेशनल है, हमें उसके पास ही जाना चाहिए। चाहे वो कान के अंदर वैक्स है, कान के अंदर खारिश हो रही है, कान के अंदर पानी चला गया है, या हमें कान के अंदर भारीपन महसूस हो रहा है, कुछ भी मसला है, हमें किसी ईएनटी या ऑडियोलॉजिस्ट से मशवरा लेना चाहिए। और फिर ये है कि जब शोर वाली जगह पे जा रहे हैं, या जिस तरह गर्मियों में अक्सर पाकिस्तान में स्विमिंग जो है उसका ट्रेंड होता है, तो हम एयर प्लग्स या एयर मफ्स यूज़ करें, चाहे वो शोर वाली जगह है या स्विमिंग कर रहे हैं। अपनी जो हेयरिंग हेल्थ है उसको जो है वो बरकरार रखने के लिए, उसकी केयर करने के लिए हमें ये चीज़ें करनी। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि हमें अपने फैमिली मेम्बर्स को डीपली ऑब्ज़र्व करना चाहिए। जब हमें लगे कि इनको आवाज़ सुनने में मुश्किल हो रही है या आवाज़ बार बार रिपीट करना पड़ती है, और अगर बच्चा है तो उसके क्लासरूम से कंप्लेन आ रही है, तो हमें फ़ौरन जो है वो हेयरिंग एवेल्यूएशन करवानी चाहिए, ना कि हम तेल इस्तेमाल करें या उसे कहें कि मालिश करें उसकी। ये सारी चीज़ें आप तो ज़रूर उसके फ़ायदे के लिए कर रहे होंगे, लेकिन ये उसको फ़ायदा नहीं दे सकती। जो चीज़ फ़ायदा दे सकती है वो ये है कि आप प्रोफेशनल से उसको जो है वो कंसल्ट करें और वो फिर आपको बताएंगे कि क्या अब इनका मैनेजमेंट प्लान होना चाहिए। हसन मुबीन, बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत अच्छी बातें बताई हैं हमें और बहुत अच्छा गाइड भी किया है। थैंक यू सो मच सर। ये अच्छा है कि आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। चलें, आपके प्लेटफॉर्म से हम जो ऑडियोलॉजी के से मुतालिक जो लोगों में एक अवेयरनेस है, जो ट्रीटमेंट प्लान्स हैं, मतलब और जो चीज़ें हम इसमें इम्प्रूव कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे रखी। चलें, मतलब इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसके तवस्सुस से इसमें और बेहतरी आ सकती है। नाजरीन, उम्मीद है आज की आपको ये पॉडकास्ट पसंद आई होगी और आपकी मालूमात में इजाफा हुआ होगा। आपकी बहुत सारे जो सवालात, कोई बातें होंगी इससे मुतल्लिक, ऑडियोलॉजी से मुतल्लिक, तो वो क्लियर हुई होंगी। हसन मुबीन साहब का जो कॉन्टैक्ट नंबर है और उनकी हॉस्पिटल की जो डिटेल्स हैं वो भी इस वीडियो में शेयर की जाएंगी। आपका कोई भी सवाल हो इससे मुतल्लिक, आप किसी भी किस्म का कुछ और आपके जहन में इन बातों से हटके हो,
तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ताकि नेक्स्ट जब भी हम हसन को अपनी पॉडकास्ट में बुलाएं तो उनसे हम दोबारा इसके बारे में बात कर सकें। मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की मालूमाती वीडियोस और बहुत सारी अच्छी और बातें आपको देखने को मिलती रहें। मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।